हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो बाहर हो चुकी है सुबह और बज चुके हैं सुबह के 6 और मैं पहली बार 6 बजे उठा हूँ क्योंकि आज हमें दरहाल जाना है। तो ये मेरा पहला व्लॉग है। जो मेरे चैनल पे नए हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए चलते। ये रहा मैं अपने बाइक पे पल्सर 135 LS पे। चलिए चलते हैं। Like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. गाइस पहुंच गए रेस्टोरेंट में। हेलमेट लगा के मैं सब You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, I could be the best thing in your life. Way oh, maybe let's take a drive, take a drive. जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही कच्ची रोड है। यहाँ से हमें जाना पड़ रहा है बड़ी मुश्किलों से, लेकिन मज़ा बड़ा आ रहा है। रोड बहुत ही खराब है यहाँ की। चलिए हम यहाँ पे थोड़ी देर रुकते हैं, देखते हैं यहाँ का व्यू कैसा है। लग तो बहुत अच्छा रहा है। चलिए आपके साथ साथ देखते हैं हम भी। आप देख सकते हैं ये जो व्यू है। इट्स रियली अमेजिंग ब्रो। जाना तो जाता हूँ। गाइस आप देख सकते हैं ये जो पानी है ये आगे से कहाँ से निकल रहा है, आप देखें। Take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. बहुत ही अच्छा व्यू है। Maybe let's take a drive, take a drive. वीडियो गाइस ये देखिए ब्यूटी है यहाँ पे। ये तो अभी हम आधे रास्ते में पहुँचे हैं, तो आगे चलते हैं। आगे का सफर बहुत ही अच्छा होने वाला है। आगे की ब्यूटी बहुत अच्छी है, तो वीडियो लास्ट तक देखें। लाइक I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down? जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से 2 रोडें जा रही हैं। हमें रास्ते का नहीं पता, तो यहाँ किसी से पूछ लेते हैं। 2 छोटे खड़े हैं, उनसे पूछते हैं। छोटू, ये वाटरफॉल पे रास्ता कौन सा जाता है? नीचे वाला। थैंक यू बताने के लिए। तो चलिए चलते हैं हम। हमें रास्ता पता चल चुका है, नीचे वाली साइड से जाएंगे। तो वाटरफॉल शायद करीब ही है, हम करीब ही उसके पहुंचने वाले हैं। वैसे रास्ता हमें पता नहीं है, तो चलिए चलते हैं, ढूंढते हैं वाटरफॉल।
जैसा आप देख सकते हो हमें रास्ते का पता नहीं है, तो ये यूट्यूब पे बंदे बोल रहे हैं लोगों को ठीक है अभी ढूंढते नीचे हम बड़े दूर न चला तो हमें लोकेशन मिल गई है छम की, तो हम गाड़ी पार्क कर रहे हैं, अपनी बाइक पार्क कर रहे हैं सब लोग। ये हमारे साथी हैं वैसे, और बंदा भी है पीछे वाले हैं, उनसे भी मिलाते हैं आपको। ये बंदा देख सकते हो, आप देख सकते हो इस बंदे को, अपने आप कैमरा में बोल रहा है। इनसे मिलिए, ये है हमारे लकी भाई। चल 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 वो वापस आते वक्त खींचते फोटो। गाइस देखते हैं छोटा मेरे पीछे पड़ गया है, फोटो खींचो बोला बाद में खींचूंगा, नहीं मान रहा, खींचूंगा तो बाद में। तो देखते हैं फिर आगे रास्ता कैसा होने वाला है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। आगे रास्ता बड़ा ही मुश्किल लग रहा है, जाना तो हमें है ही। गाइस वीडियो गलत लगा तो कुछ बताना, गलती चलती हुई। गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं, हमें से यहाँ से नीचे जाना पड़ेगा, बड़ा ही खतरा है, बड़ा ही खतरे वाला रास्ता है, डेंजर है। तो चलिए चलते हैं आस्ता आस्ता। बिग एडवेंचर ऑफ माय लाइफ। आगे चलो, हमारे कहीं कैमरा लेके नीचे न चले जाए, इनकी तो खैर है कैमरा में गिर जाए। बड़ा ही डर लग रहा है यहाँ से नीचे जाने का, कहीं नीचे ना घुस जाएंगे। ओह माय गॉड, नीचे चले गए तो सीधा नीचे चले जाएंगे, नीचे से ऊपर चले जाएंगे। बड़ा सो फाइनली गाइस हम वाटरफॉल के पास पहुंच चुके हैं। बहुत ही मज़ा आने वाला है अब, बहुत ही एडवेंचर अमेजिंग, दिस इज रियली अमेजिंग। सन का व्यू दिखाते हैं आपको, सन का व्यू देखिए कितना अच्छा लग रहा है। वैसे तो वो सब कहीं अच्छा ही लगता है, लेकिन यहाँ पे और ही अच्छा लग रहा है। आस्ता आस्ता नीचे जाने की कोशिश की तो सुमन भाई बन जाएंगे, एक के पीछे दूसरा, दूसरे के पीछे तीसरा चला जाएगा। Guys, you can see this beauty of waterfall. This is very beautiful view. तो guys चलिए चलते हैं हम नीचे इसके पास, छम के पास, नहाते हैं वहाँ, करते हैं मजे। जैसा कि आप देख सकते हैं कितनी हाइट से ये आ रहा है ऊपर से, ये देखिए इसकी हाइट देखिए, इसका व्यू यहाँ पे बहुत ही बहुत सर्दी ही लग रही है, ऐसा लग रहा है जैसे सर्दी बहुत ही
बहुत ही ठंडा पानी था, बहुत ही मज़ा आया। इस गर्मी के मौसम में नहाने का मज़ा ही आ गया। आपको भी गर्मी लगे तो यहीं जाओ, बड़ा ही मज़ा आता है। व्यू तो बहुत ही ब्यूटीफुल है, लोकेशन बहुत ही अच्छी है। चलो हम यहाँ पर घूमने चलते हैं। ये आप देख रहे सभी यहाँ पर नहा रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये सब नहा रहे हैं और पूरी जला दो बड़ी स्टाइल है। बहुत ही मजा आ रहा है। तो गाइस मैं आपको सबसे इंट्रोड्यूस करवाता हूँ। कल्लू कबाड़ी हमारे भाई ने ये कल्लू कबाड़ी ये मैंने अभी जिम शुरू किया, थोड़ी बहुत बॉडी बनाई है तो इसलिए शर्ट उतारी है। ये भाई की इतनी तगड़ी बॉडी है, भाई बताना थोड़ी बॉडी। ये हैवी ड्राइवर है। इनकी बॉडी देखिए, ये इनकी बॉडी देख लो और भाई सब देखो बस। तो ये हमारे फौजी हैं, फौजी साहब हैं, इनका नाम है ये गए सब्सक्राइब कर देना और कमेंट शेयर करना। हमारे रोल मॉडल है पूरे तो गाइस जैसा कि हमने सोचा था वैसा ही अच्छा व्यू निकला। यहाँ पे बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ठंडा पानी है, बहुत ही मज़ा आया। इस गर्मी के मौसम में यहाँ पे आने का मज़ा ही कुछ और है। आप भी आएँ अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ आएँ, मज़े करें। यहाँ पे बहुत ही मज़ा आया इस वाटरफॉल में, बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू है यहाँ पे, बहुत ही मज़ा आया। कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये कैसा लगा व्लॉग में। ये पहला व्लॉग था, इसमें थोड़ी बहुत गलती तो होगी, तो आगे इंशाल्लाह सही रहेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से ये दरिया, ये छम का पानी नीचे जा रहा है दरिया वाली साइड, और ये चारों तरफ से घेरा हुआ है छम। इसीलिए शायद किसी को पहले पता नहीं था इस छम के बारे में, तो अब सबको पता चल गया है, सब यहाँ आए हैं। बड़े लोग आते हैं यहाँ आजकल भी, अभी भी आ रहे हैं। यहाँ पे हो रहा है शूट, हमारा कैमरा मैन रही है। जैसे इनको कैमरा पकड़ना आता है, फोटो खींचना बिल्कुल नहीं। फोटो खींचने में 0% एंड कैमरा पकड़ने में 100% नहीं। तो गाइस फाइनली हम वापस जा रहे हैं। इसको छोड़ के जाने का दिल तो नहीं करता, लेकिन क्या करें, जाना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं, मिस तो बहुत करेंगे। We will miss lost. Bye bye. Waterfall. Bye bye.
देखिए चलिए जी बैठे करते हमारे बंदे बहुत ही प्यासे हो चुके हैं, तो पानी पी रहे हैं यहाँ पे आके ऊपर। ये फौजी इनको इनकी इज्जत कीजिए। फाइनली हमारे यूट्यूबर है जिन्होंने अभी तक चैनल नहीं बनाया लेकिन अपने आप को यूट्यूब बोलते हैं। पीना ये हमारे कैमरा में आज के कैमरा मैन यही थे मोस्टली। तो ये पकड़ हमने पीता पानी कैमरा पकड़िए। पकड़ गाइस मेरी पैंट गीली हो गई, देख सकते हैं आप, मैं बीच में गिर गया। व्हाट द हेल यार। गाइस मेरा हाथ पकड़ा है उमर ने और मैं ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, देखते हैं कैसे गिरता हूँ मैं। अब देखिए ऊपर चढ़ चुका हूँ, तो भाई अपना डोला दिखा रहे हैं, क्या पता किसको तोड़ते हैं। ये हमारे कैमरामैन जिसको कैमरा फोटो खींचना नहीं आता, ये हमारे मॉडल है, पोज दे रहे हैं मिस्टर सफर। वो देखिए वो वहाँ जाके खड़े हैं। This is a little waterfall. You can see. फाइनली गाइस हम व्लॉग एंड करने जा रहे हैं, तो बहुत हो चुका है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरा वीडियो कैसा लगा। तो बाय बाय। तो चलिए कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो कैसा लगा।